इलेक्ट्रॉनिक्स मेजरमेंट के क्वेश्चंस करा रही थी, तो ये क्वेश्चन होमवर्क में दिया था. तो फर्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है, व्हाट इट सेज, अ 200 मिलीवोल्ट फुल स्केल ड्यूअल स्लोप 3 1/2 डिजिट डीएमएम हैज अ रेफरेंस वोल्टेज ऑफ 100 मिलीवोल्ट एंड अ फर्स्ट इंटीग्रेशन टाइम ऑफ 100 मिलीसेकंड. ओके, फॉर एन इनपुट ऑफ 100 प्लस 10 cos 100 पाई टी मिलीवोल्ट, the conversion time without taking the auto zero phase time into consideration in milliseconds is, see what are the given things. First of all, you just write down the given things. You have given reference voltage, right? So reference voltage is around 100 millivolt. You have t1 is equal to, that means a first integration time. First integration time means t1. So first integration time is given as 100 millisecond. Then v input, this is for an input of this 100 plus 10 cos 100 pi t millivolt, if to iska jo v input hoga wo humne liya 100 millivolt, right? This is your 100 millivolt. Now we know that ye formula hai ki v input t1 is equal to v reference t2, right? To yahan pe jo v input hai wo kitna diya aapko, 100 into t1 kitna diya, 100, and this is equal to v reference 100. And now we have to calculate T2, that means the conversion time in milliseconds. So, aap jab nikaloge, to T2 is equal to 100 millisecond aa gaya. 100 milliseconds. So, total conversion time jo hoga, jo total conversion time hoga, that will be equal to T1 plus T2, and that will be equal to 100 plus 100, that means 200 millisecond. So, answer will be first option, 200 millisecond, right? Next question is, in a CRO, CRO means cathode ray oscilloscope, an electron gun is having vertical plates, no. Indirectly heated cathode and control grid, phosphorescent screen, no. Horizontal plates, no. The answer is indirectly heated cathode and control grid. See, jo electron gun hoti hai, the electron gun assembly jo CRO ki hoti hai, it consists of an indirectly heated cathode. Ek to ye indirectly heated cathode ki banti hai, control grid ki banti hai, theek hai. Fir isme ek focusing anode hoti hai. There is a focusing anode, this you should remember, and an accelerating anode, aur usme ek accelerating anode hoti hai, right? So, and it is used to produce a focused beam of electrons. Ye kya karta hai electron gun? Focused beam of electrons ko generate karta hai. To cathode jo hota hai aapka, isme jo cathode hoti hai, cathode, it consists of a nickel cylinder. Ye ek nickel cylinder ka hota hai, coated with oxide coating. Isme coating kiski hoti hai? Coated with oxide coating. Theek hai? And provides a large number of electrons. Isme it is associated with barium or strontium oxide. SR2O3 hota hai sir, shayad. तो जो कैथोड होती है सीआरओ में, ये निकल सिलेंडर की बनी होती है. इट इज कोटेड विद द ऑक्साइड कोटिंग व्हिच इज मेनली ऑफ बेरियम और स्ट्रोंशियम ऑक्साइड, और लार्ज नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जनरेट करता है. तो ये जो इलेक्ट्रॉन गन है, इट प्रोड्यूसेस अ शार्पली फोकस्ड बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन्स व्हिच आर एक्सेलरेटेड टू हाई वेलोसिटी. दीज आर व्हेन अ फोकस्ड बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आर प्रोड्यूस्ड बाय इलेक्ट्रॉन गन, देन इट इज एक्सेलरेटेड टू हाई वेलोसिटी. ये इलेक्ट्रॉन्स को हाई वेलोसिटी पे एक्सेलरेट किया जाता है. Accelerated to high velocity, right? These emitted electrons pass through a small hole made in the control grid. जो control grid होता है, इसमें एक small hole होता है. तो ये जो आपके electrons होते हैं, इनको ये एक small hole के अंदर pass कराया जाता है. The number of electrons passing through the control grid is controlled by negatively biased voltage applied to it. यहाँ पे क्या होता है? एक negatively biased voltage apply किया जाता है. And the electrons are now accelerated by pre-accelerated anode and accelerated. तो सीआरओ में जो इलेक्ट्रॉन गन होती है, इट इज कंसिस्टिंग ऑफ इनडायरेक्टली हीटेड कैथोड, कंट्रोल ग्रिड, फोकसिंग एनोड एंड एक्सेलरेटिंग एनोड. इसका मेन फंक्शन होता है टू जनरेट अ फोकस्ड बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन्स व्हिच इज देन एक्सेलरेटेड टू द हाई वेलोसिटी. देन दीज एमिटेड इलेक्ट्रॉन्स पास थ्रू अ स्मॉल होल व्हिच इज कंट्रोल्ड बाय नेगेटिवली बायस्ड वोल्टेज अप्लाइड टू इट. ये जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, दे आर नाउ एक्सेलरेटेड बाय प्री एक्सेलरेटेड एनोड एंड एक्सेलरेटेड एनोड. नेक्स्ट क्वेश्चन है, piezo it consists of two statements. Piezoelectric transducers have very good frequency response. Is it true? Second hai isme ki because piezoelectric transducers can be used for measurement of both dynamic and static phenomenon. Theek hai,
इसमें देखिए आप, ये तो ट्रू है, ये गलत है, तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा स्टेटमेंट वन इज़ ट्रू बट स्टेटमेंट टू इज़ फॉल्स. क्यों? जो पीजो इलेक्ट्रिक ट्रांसड्यूसर होता है, इट इज़ ऑल्सो नोन एज अ पीजो इलेक्ट्रिक सेंसर. इसको हम क्या बोलते हैं? पीजो इलेक्ट्रिक सेंसर भी बोलते हैं. एंड इट इज़ अ डिवाइस दैट यूजेज द पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट टू मेजर चेंजेस इन एक्सेलरेशन, प्रेशर, स्ट्रेन, ओके, टेम्परेचर और फोर्स बाय कन्वर्टिंग दिस एनर्जी इनटू एन इलेक्ट्रिकल चार्ज. इस एनर्जी को बाय कन्वर्ट इलेक्ट्रिक ट्रांसड्यूसर्स होते हैं, सेंसर्स होते हैं, इसकी वेरी हाई, इट हैज़ वेरी हाई सेंसिटिविटी होती है इसमें, इट हैज़ वेरी हाई सेंसिटिविटी, सो इट हैज़ हाई फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स, इसीलिए इसका हाई फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स होता है. ठीक है, दैट इज़ जो पैरामीटर्स होते हैं दे चेंज वेरी रैपिडली, इसीलिए स्टेटमेंट वन ट्रू है. स्टेटमेंट टू क्या है कि स्टेडी स्टेट रिस्पॉन्स जो होता है पीजोइलेक्ट्रिक ट्रांसड्यूसर का टू अ कॉन्स्टेंट डिस्प्लेसमेंट इज जीरो. इसमें लिखा है इट कैन बी यूज फॉर बोथ डायनेमिक एंड स्टेटिक फिनोमेना, ये फॉल्स है बिकॉज इट कैन नॉट बी यूज फॉर द मेजरमेंट ऑफ स्टेटिक डिस्प्लेसमेंट. स्टेटिक डिस्प्लेसमेंट को मेजर नहीं करता, इट इज़ ओनली यूज फॉर डायनेमिक डिस्प्लेसमेंट, ये केवल डायनेमिक डिस्प्लेसमेंट को मेजर करता है, इसीलिए ये फॉल्स है. राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये वाला क्वेश्चन है, विच क्वेश्चन इट इज, दिस इज व्हेन मेजरिंग पावर विद एन इलेक्ट्रोडायनामोमीटर वॉट मीटर इन अ सर्किट हैविंग अ लो पावर फैक्टर द करंट कॉइल शुड बी कनेक्टेड ऑन द लोड साइड फॉल्स द करंट कॉइल शुड बी कनेक्टेड ऑन द सप्लाई साइड फॉल्स द प्रेशर कॉइल शुड बी कनेक्टेड ऑन द लोड साइड फॉल्स अ कंपनसेटेड वॉट मीटर विद प्रेशर कॉइल कनेक्टेड ऑन द लोड साइड शुड बी यूज दिस इज ट्रू स्टेटमेंट वाई दिस इज ट्रू स्टेटमेंट देखिए क्या होता है इन द अगर मैं इसका एक डायग्राम बना दूँ ये जो आपका वॉट मीटर है मैं इसका ऊपर डायग्राम बना देती हूँ राइट यहाँ पे जैसे मैंने आपका बनाया यहाँ पे एक डायग्राम यहाँ पे आपकी एक प्रेशर कॉइल है ठीक है यहाँ रेजिस्टेंस है दिस इज़ योर प्रेशर कॉइल दिस इज़ योर एम पॉइंट दिस इज़ योर एल पॉइंट हेयर यू हैव कनेक्टेड लोड यहाँ पे आपने लोड कनेक्ट किया हुआ है एंड यहाँ पे क्या है सप्लाई वोल्टेज राइट दिस इज़ योर सप्लाई वोल्टेज ठीक है तो इसमें देखिए दिस इज़ द कनेक्शन अंडर लाइट लोड्स दिस इज़ द कनेक्शन अंडर लाइट लोड्स ठीक है ये सप्लाई वोल्टेज और यहाँ पे कनेक्शन अंडर हैवी लोड्स में क्या हो जाएगा कि ये पॉइंट आपका M है ये पॉइंट आपका L है ये प्रेशर कॉइल इस साइड कनेक्ट हो जाएगी राइट ये प्रेशर कॉइल है ये रेजिस्टेंस है ओके और यहाँ पे अगेन आपका लोड है ठीक है ये सप्लाई वोल्टेज है ये है आपका कनेक्शन अंडर हैवी लोड्स दिस इज़ व्हाट दिस इज़ कनेक्शन अंडर हैवी लोड्स अब इसमें देखिए क्या चीज़ें कॉमन है देखिए इन द सर्किट शोन इन फिगर ए इफ आई टेक दिस फिगर एज ए इन द सर्किट शोन इन फिगर ए जो प्रेशर कॉइल है इट इज़ कनेक्टेड जो आपकी प्रेशर कॉइल है इट इज़ कनेक्टेड ऑन द सप्लाई साइड ऑफ करंट कॉइल जो प्रेशर कॉइल है इट इज़ कनेक्टेड ऑन द सप्लाई साइड ऑफ करंट कॉइल द सेम करंट पासिस थ्रू द लोड यही सेम करंट इस लोड में भी पास हो रही है एंड द करंट कॉइल ऑफ वॉट मीटर इसमें भी पास हो रही है ठीक है बट द वोल्टेज अक्रॉस द प्रेशर कॉइल जो वोल्टेज अक्रॉस प्रेशर कॉइल है इट इज़ मोर देन द वोल्टेज अक्रॉस द लोड बाय एन अमाउंट इक्वल टू द वोल्टेज ड्रॉप इन करंट कॉइल किससे किसके जो प्रेशर कॉइल का वोल्टेज है ये वोल्टेज अक्रॉस लोड इज़ ग्रेटर बाय एन अमाउंट इक्वल टू दी वोल्टेज ड्रॉप इन करंट कॉइल मैं इसको बोलूँगी करंट कॉइल ठीक है तो दिस कनेक्शन इज़ यूज अंडर लाइट लोड्स वेयर द लोड इम्पिडेंस इज़ हाई ये कहाँ यूज़ होता है जहाँ पे लोड इम्पिडेंस हाई होता है दिस कनेक्शन इज़ यूज फॉर हाई पावर फैक्टर सर्किट्स में ये कनेक्शन यूज़ होता है दूसरा क्या है आपका द वोल्टेज अक्रॉस द प्रेशर कॉइल इज सेम वोल्टेज अक्रॉस द प्रेशर कॉइल is same as the voltage across the load but the current in the current coil jo current coil mein jo current hai it is more than in the load by an amount equal to the current in pressure coil by an amount equal to current in pressure coil this connection is used under heavy loads ye connection heavy loads mein use hota hai or where load impedance is low so this connection is used for low
PF circuits, ये low PF circuits के लिए use होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका statement है जो आपने दिया है, when measuring power with an electrodynamometer, watt meter in a circuit having a low PF कहाँ use होता है, low power power factor circuits when the connection is under heavy loads, मतलब in a compensated watt meter with pressure coil connected on the load side should be used, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि ये कनेक्शन जो हैवी लोड वाला है वहाँ यूज़ होता है जहाँ लोड इम्पिडेंस लो होता है एंड हैवी पीएफ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन है विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट फॉर एन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, इट यूजेज मैग्नेटिक लेंस टू कन्वर्ज इलेक्ट्रॉन बीम, फॉल्स, ठीक है ये फॉल्स है आपका। इट्स रिजॉल्विंग पावर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ट्रू है। इट्स रिजॉल्विंग पावर इज इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू द वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, फॉल्स है। एंड मैग्निफिकेशन अटेंड विद द हेल्प ऑफ इट इज ऑफ द ऑर्डर ऑफ 10^6, फॉल्स है। अब आप इसमें देखिए जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है, मतलब इसने सॉरी मेरा मतलब ये विच स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट बोल रहा है, पहले तो आपको इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप पता होना चाहिए। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप जो होता है इट यूजेज इन इलेक्ट्रॉन बीम, ये इलेक्ट्रॉन बीम यूज करता है टू प्रोड्यूस द इमेज ऑफ ऑब्जेक्ट, टू प्रोड्यूस द इमेज ऑफ ऑब्जेक्ट। एंड मैग्निफिकेशन इज ऑब्टेन बाय इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड्स, जो मैग्निफिकेशन होता है इट इज ऑब्टेन्ड बाय इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड्स। इट यूजेज द मैग्नेटिक लेंस टू कन्वर्ज द इलेक्ट्रॉन बीम, ये ट्रू है। इलेक्ट्रॉन बीम को एक जगह कलेक्ट करने के लिए मैग्नेटिक लेंस ही इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप यूज़ करता है, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन बीम को यूज़ कर रहा है इन ऑर्डर टू प्रोड्यूस द इमेज ऑफ द ऑब्जेक्ट एंड इट्स मैग्निफिकेशन, ठीक है। इट इज़ अ स्पेशल टाइप ऑफ माइक्रोस्कोप हैविंग अ हाई रिजोल्यूशन ऑफ इमेजेस, इसमें क्या होता है हाई रिजोल्यूशन होता है, हाई रिजोल्यूशन होता है ऑफ इमेजेस, ठीक है। एबल टू मैग्नीफाई ऑब्जेक्ट्स इन नैनोमीटर्स तक के ऑब्जेक्ट्स को ये मैग्नीफाई कर देता है, विच आर फॉर्म बाई कंट्रोल्ड यूज ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन वैक्यूम कैप्चर्ड ऑन अ फॉस्फोरसेंट स्क्रीन। तो जितनी वेवलेंथ कम होगी, स्मॉलर द वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन ग्रेटर इज इट्स रिजॉल्विंग पावर, ग्रेटर इसकी रिजॉल्विंग पावर होगी। तो रिजॉल्विंग पावर जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की होती है, जो रिजॉल्विंग पावर इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की होती है, ठीक है, आप कह सकते हो इट इज़ 200 times greater than द लाइट माइक्रोस्कोप, 200 times greater than light microscope होती है, ठीक है। इट कैन प्रोड्यूस द मैग्निफिकेशन ऑफ द ऑर्डर ऑफ 10^6, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। इट्स रिजॉल्विंग पावर इज इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, मैंने आपको बताया कि स्मॉलर दी वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हाई विल बी इट्स रिजॉल्विंग पावर, दैट मीन्स रिजॉल्विंग पावर है आपकी इट इज इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू द वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो रिजॉल्विंग पावर क्या होती है, इट इज डिफाइंड एज द इनवर्स ऑफ डिस्टेंस और एंगुलर सेपरेशन बिटवीन टू ऑब्जेक्ट्स विच कैन बी जस्ट रिजॉल्व एंड व्यूड टू द ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट, तो ये आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो वेव नेचर होता है इलेक्ट्रॉन का, इट कैन बी सीन इन द इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, इट इज़ यूज इन द स्टडी ऑफ ए क्रिस्टल स्ट्रक्चर, ये जो आपका इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है क्रिस्टल स्ट्रक्चर की स्टडी करने में यूज़ होता है। इट इज़ यूज इन इंडस्ट्रीज फॉर ऑयल प्योरिफिकेशन एंड स्टडी ऑफ टेक्सटाइल फाइबर्स। और एक आपने पढ़ा भी होगा जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है, ये सब तो मैंने आपको बता दिया, तो या केवल इतना ही आपको पता होना है, बाकी तो फिर हम देख लेंगे, ओके। तो ये है, ये नेक्स्ट क्वेश्चन आपका होमवर्क है। डैश इज अ टाइप ऑफ इलेक्ट्रॉनिक टेस्ट इक्विपमेंट यूज्ड टू डिटरमाइन स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसीज दैट कॉज डिस्टॉर्शन इन लेकिन क्यू वेरी मच, ओके।